एक सुबह प्यारी बिल्ली क्यूटी नींद से उठी तो बहुत भूखी थी। उसने मेज पर रखे दूध के कटोरे को देखा और चुपके से चढ़ गई, जैसे कोई निंजा। जैसे ही उसने कटोरे को छुआ, उसकी पूंछ से चम्मच टन की आवाज हुई। घबराकर क्यूटी सीधी दूध में कूद पड़ी। अब वो सिर से पांव तक दूध में भीगी हुई फर्श पर फिसलने लगी। चारों ओर दूध के पंजों के निशान बन गए। मालिक ने देखा तो हंसते हुए बोला, क्यूटी, तुम तो मिल्कशेक बन गई। क्यूटी ने शान से पंजे चाटे, जैसे सब प्लान किया हो। बिल्ली का चेहरा तेज ऑफ जॉय।